सोने से पहले एक गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से खांसी से जल्द राहत मिलती है। अदरक, तुलसी और काली मिर्च वाली चाय पीने से खांसी से राहत मिलती है। दिन में कम से कम 3 से 4 बार नींबू के रस में थोड़ा शहद मिलाकर पीने से खांसी से जल्द राहत मिलेगी। लहसुन, अदरक, काली मिर्च, अजमा और तुलसी की पत्तियों को एक साथ पानी में उबालकर ठंडा होने पर पीने से खांसी ठीक हो जाएगी। अलसी के बीजों को बड़े होने तक पानी में उबालकर उसमें नींबू का रस और शहद मिलाकर सेवन करने से खांसी में राहत मिलेगी। पानी में गुड़, अदरक, नींबू का रस और हल्दी डालकर उचित मात्रा में उबालें और छानकर पीने से खांसी में जल्द आराम मिलेगा। दूध में अदरक डालकर उबाल लें। इस दूध को सोने से पहले पीने से कुछ ही दिनों में खांसी ठीक हो जाएगी। अदरक, हींग, लौंग और नमक का पेस्ट बनाकर दिन में 3-4 बार मुंह में रखने से खांसी में जल्द आराम मिलता है। त्रिफला को सही मात्रा में शहद के साथ मिलाकर पीने से खांसी में फायदा होता है। जितना हो सके गर्म पानी पीने से गले में जमा कफ खुल जाएगा और खांसी से राहत मिलेगी।